तेज बुखार और खांसी का इलाज कराने पर ससुरालजनों ने महिला को तांत्रिक के पास ले पहुंचे, जहां महिला के साथ 10 दर्जे की बदतमीजी और चाकू से महिला को कूद रहा तांत्रिक। महिला के साथ बदतमीजी, वहीं बाल पकड़कर घसीटता हुआ चाकू से गोदते हुए तांत्रिक का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है। 112 की शिकायत पर मौके पर पहुंची पुलिस, पीड़ित परिवार की दया मदद का आश्वासन। वहीं लगातार एक के बाद एक मलपुरा पुलिस की कार्यप्रणाली पर उठ रहे हैं सवाल। देखिए ये खास खबर सिर्फ आरजीसी पर। किस तरीके से वीडियो देखकर आप भी कांप जाएंगे।